Assalamualaikum students, welcome to ESY Learning. I hope you all are fine and taking good care of yourself and your family. Today we will discuss homework assignment number 12, class 8, Pakistan Studies, chapter number 4, Land and Climate of Pakistan. Is chapter mein hum padhenge location of Pakistan, importance of Pakistan location, neighbor countries of Pakistan, physical features of Pakistan, mountain, plateaus, plain, desert, coastal areas, climate, environmental problems. Let's start our first topic, location of Pakistan, yani Pakistan ka mahal-e-waqoo. Geographical location. Pakistan is situated in the southern side of Asia. Pakistan Asia ke janub mein waqia hai, between 23.30 degree to 36.45 degree latitude, yani shumali arz-e-bald par, aur north mein 61 degree to 75.45 degree longitude, yani Ture Belt East mein. India is situated on Pakistan eastern border. India Pakistan ke mashriq mein waqia hai. China lies to the north eastern border. Chin Pakistan ke shumal mein waqia hai. Afghanistan is situated in northwest. Afghanistan Pakistan ke shumal maghrib mein waqia hai. In the west lies Iran. Maghrib mein Pakistan ke Iran waqia hai. In north shumal mein only a narrow belt of 15 miles in Afghanistan called Wakhan separate Pakistan from Russia. Shumal mein chhota sa 15 miles ka ilaka hai jo ki Afghanistan ke saath lagta hai, Wakhan, jo ki separate karta hai Pakistan ko Russia se. In the south is the Arabian Sea. Arabian Sea yani Bahr-e-Arab Pakistan ke janub mein waqia hai. Area and population, rakba aur abadi. The total area of Pakistan is 7,96,096 square kilometer. Pakistan ka kul rakba 7,96,096 square kilometer hai. Its population is about 13 million according to 1998 census. Iski abadi yani Pakistan ki abadi 13 million hai 1998 ki mardam-shumari ke mutabik. Pakistan comprise of 4 provinces. Pakistan ke 4 sube hain: Sindh, Balochistan, Punjab, KPK. Islamabad is the capital of Pakistan. Islamabad Pakistan ka Darul Khilafa hai jiska rakba 906 murabba kilometer hai. Importance of location of Pakistan. Pakistan ke mahal-e-waqoo ki ahmiyat. Pakistan neighbor countries, Pakistan ke padosi mumalik. Sabse pehle hum padhenge China yani Chin. Pakistan is connected with China in the north by Karakoram Highway. Pakistan Chin ke saath milta hai north mein, shumal mein Karakoram Highway bana hua hai Karakoram ke pahadon par jo ki Chin ko Pakistan se milata hai. This highway is an important trade route between Pakistan and China. ये हाईवे एक अहम तिजारती रास्ता है जिसके जरिए पाकिस्तान चीन से तिजारत करता है. पाकिस्तान has very friendly relations with China. पाकिस्तान के चीन के साथ अच्छे दोस्ताना तालुकात हैं. Next है हमारा neighbor countries में अफगानिस्तान. पाकिस्तान provide transit route to Afghanistan for its trade through land and seas. पाकिस्तान अफगानिस्तान को तिजारत के लिए बरी और बहरी रास्तों की सहूलत मुहैया करता है. इसके बाद है ईरान. ईरान इज ऑन द साउथ वेस्ट बॉर्डर ऑफ पाकिस्तान. ईरान पाकिस्तान के जनूब मगरबी सरहद पर वाकिया है. ईरान एंड तुर्की अलोंग विद पाकिस्तान आर द मेंबर ऑफ ईसीओ. ईरान और तुर्की पाकिस्तान के साथ मिलके मेंबर हैं ईसीओ के यानी इक्तिसादी तआवुन की तंजीम. इसके बाद है नेबर कंट्रीज में नंबर 4
इंडिया इंडिया लाइज टू द ईस्ट ऑफ पाकिस्तान, इंडिया पाकिस्तान के ईस्ट में वाक़िया है। पाकिस्तान एंड इंडिया हैविंग अ कॉमन बॉर्डर लाइज ऑफ अबाउट 1610 किलोमीटर अलोंग विद द प्रोविंस ऑफ सिंध एंड पंजाब। इंडिया और पाकिस्तान का जो बॉर्डर है वो 16 से 10 किलोमीटर तक फैला हुआ है, लंबा है, और ये बॉर्डर सिंध और पंजाब सूबे के साथ मिलकर लगता है। पाकिस्तान हैज़ नॉट फ्रेंडली रिलेशंस विद इंडिया, पाकिस्तान की इंडिया के साथ दोस्ताना ताल्लुकात नहीं हैं। दोनों ममालिक की आपस में कई जंगें हो चुकी हैं। 1947 में जंग हुई थी, फिर 65 में लाहौर के मकाम पर जंग हुई, 72 में जंग हुई, 1998 में सियाचिन में जंग हुई। कश्मीर इज़ द मेन डिस्प्यूट बिटवीन पाकिस्तान एंड इंडिया, कश्मीर का तनाज़ा पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान सबसे अहम तनाज़ा है। इफ़ दिस डिस्प्यूट इज़ रिजॉल्व, अगर इस तनाज़े को हल कर दिया जाए दोनों कंट्रीज़ के दरमियान, पीस विल बी इस्टेब्लिश इन द होल रीजन, तो पूरे ख़त्ते में अमन कायम हो सकता है। गल्फ कंट्रीज़, पाकिस्तान इज़ सिचुएटेड नियर द ऑयल प्रोड्यूसिंग गल्फ कंट्रीज़, पाकिस्तान तेल पैदा करने वाले खलीजी ममालिक के नज़दीक वाक़िया है, एंड द मिडल ऑफ द मुस्लिम वर्ल्ड, और मुस्लिम दुनिया के बीच में वाक़िया है। स्ट्रीचेस फ्राम स्ट्रीच फ्राम मोरक्को इन द वेस्ट टू इंडोनेशिया इन द ईस्ट, मगरब में मराकश से लेकर मशरक में इंडोनेशिया तक फैली हुई मुस्लिम दुनिया के दरमियान में पाकिस्तान वाक़िया है। द इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट ऑफ द नंबर ऑफ वेस्टर्न कंट्रीज डिपेंड ऑन द ऑयल प्रोड्यूस्ड बाई गल्फ स्टेट विच इज़ ट्रांसपोर्टेड टू द कंट्रीज थ्रू अरेबियन सी, बेशुमार मगरबी ममालिक का सनअती तरक्की का इन्हिसार खलीजी ममालिक के तेल की पैदावार पर होता है। ये तेल दूसरे ममालिक को बहर अरब के ज़रिए भेजा जाता है, और कराची बहर अरब की इंतहाई अहम बंदरगाह है। अरेबियन सी, कराची इज़ एन इम्पॉर्टेंट सी पोर्ट ऑन द अरेबियन सी, कराची की बंदरगाह अरेबियन बहर अरब की एक अहम बंदरगाह है। कंट्रीज लाइक सऊदी अरेबिया एंड यूएई आर कंसीडर एज अ सेकेंड होम फॉर पाकिस्तान, सऊदी अरब और अरब अमारात के दूसरे ममालिक पाकिस्तानियों के लिए दूसरे घर की हैसियत रखते हैं। फिज़िकल फीचर्स ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान के तबई खदोखाल, तबई खसूसियात, ठीक है। पाकिस्तान हैज़ वैरायटी ऑफ लैंड सरफेस, पाकिस्तान में हर तरह की लैंड सरफेस की वैरायटी मौजूद है। द लैंड सरफेस कैन बी डिवाइडेड इनटू द फॉलोइंग फिज़िकल फीचर्स, पाकिस्तान की अर्जी सतह को तबई खदोखाल के लिहाज से चार बड़े हिस्सों में तकसीम किया गया है। नंबर वन माउंटेन यानी पहाड़ी सिलसिले, नंबर टू प्लेटियोस यानी सतह मुर्तफा, नंबर थ्री प्लेन्स मैदानी इलाके, नंबर फोर डेजर्ट रेगिस्तानी इलाके इंक्लूडिंग कोस्टल एरियाज बशमूल साहली इलाके। माउंटेन्स यानी पहाड़ी सिलसिले, द माउंटेन्स ऑफ पाकिस्तान आर डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स, पाकिस्तान के पहाड़ी सिलसिलों को दो हिस्सों में तकसीम किया गया है। नंबर एक नॉर्थ वेस्टर्न एंड वेस्टर्न माउंटेन, शुमाल मगरब पहाड़ी सिलसिला, नॉर्दर्न एंड नॉर्थ ईस्टर्न माउंटेन यानी शुमाल मशरक पहाड़ी सिलसिला। सबसे पहले हम पढ़ते हैं नॉर्थ वेस्टर्न एंड वेस्टर्न माउंटेन यानी शुमाल मगरबी पहाड़ी सिलसिला। इस सिलसिले में जो पहाड़ शामिल हैं उनमें कोहे हिंदूकश है जो कि कराक्रम की पहाड़ियों से शुरू होता है, और इनकी बुलंदी जो है वो 7,690 किलोमीटर तक है। ये पहाड़ पूरे साल बर्फ से ढके रहते हैं। बहर अरब से उठने वाली जो हवाएं होती हैं मानसून की, उनकी वजह से यहाँ बारिश बहुत ज़्यादा होती है, और सर्दियों में जो सर्द हवाएँ होती हैं जो साइबेरिया से आती हैं, वो ये हवाएं पाकिस्तान के मैदानों तक नहीं पहुंच पाती क्योंकि ये माउंटेन जो है ये हिफाजत करते हैं सर्द हवाओं से लोगों की। दूसरे माउंटेन आ जाता है कोहे सफ़ेद, कोहे सफ़ेद का जो सिलसिला है ये दर्रे खैबर और दर्रे कुरम के दरमियान वाक़िया है। इन पहाड़ों पर भी पूरे साल बर्फ़ रहती है।
नंबर थ्री आ जाता है वजीरिस्तान हिल, वजीरिस्तान की पहाड़ियाँ। ये दर्रा कोरम और दर्रा गोमल के दरमियान का इलाका वजीरिस्तान की पहाड़ियाँ कहलाता है। डेरा इस्माइल खान बनू की फौजी छानियाँ भी इन्हीं पहाड़ों पर वाकिया हैं। इसके बाद है द सुलेमान रेंज। इन पहाड़ों की बुलंदी 3,486 मीटर बुलंद है और ये दर्रा बुरान से गुजरता है, कोयटा को सिब्बी से मिलाता है। इसके बाद है द खेरतर रेंज। ये सिलसिला कोहे सलमान के जनूब में जेरी सिंध वादी सिंध के मगरबी सिरे में वाक़िया है। ये कम बुलंद और खुश्क पहाड़ हैं। इनके जनूब में दरियाए हब और लियारी नदी बहते हैं। और इसके बाद हम अपना नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं जो कि माउंटेन का ही है, नॉर्दर्न एंड नॉर्थ ईस्टर्न माउंटेन यानी शुमाल मशरकी पहाड़ी सिलसिले। इसमें सबसे पहले आ जाता है हमालियास। हमालिया के पहाड़ी सिलसिला पाकिस्तान के शुमाल मशरकी हिस्से में वाक़िया है। ये पहाड़ एक कमान की सूरत में मौजूद हैं। इनमें जो बुलंदी है, पहाड़ों की जो हाइट है, वो सतह समंदर से 2,430 किलोमीटर तक बुलंद है। इस सिलसिले में बहुत खूबसूरत और हसीन वादियाँ शामिल हैं। इसी सिलसिले में हमालिया सिलसिले को आगे से तीन हिस्सों में डिवाइड किया गया है, जिसमें सबसे पहले आ जाता है द सब हमालिया और द शिवालिक खेल। सब हमालिया यानी हमालिया की बैरूनी सिलसिला, ये शिवालिक की पहाड़ियाँ। ये पहाड़ियाँ शुमाल में बुलंद हैं। ये पहाड़ियाँ जो हैं ये सियालकोट से रावलपिंडी के हिस्से तक फैली हुई हैं और इनकी बुलंदी 300 से 1000 मीटर तक बुलंद है। इसके बाद है द लीजर हमालिया और द पीर पंजल माउंटेन। पीर पंजल माउंटेन की पहाड़ियाँ जो हैं इनकी हाइट जो है 1800 से 4600 मीटर तक बुलंद है। मरी, अयूबिया, नथिया गली, एबटाबाद, खूबसूरत वादियाँ सारी इसी सिलसिले में शामिल हैं। जितने पुरफिजा मकामात हैं, तफरीही मकामात हैं, वो सब इस सिलसिले में शामिल हैं। इसके बाद है थर्ड ग्रेट हमालिया माउंटेन रेंज। इस सिलसिले में सबसे ऊँची जो पहाड़ियाँ हैं उनकी हाइट 6500 मीटर तक है। इस सिलसिले की सबसे ऊंची जो चोटी है नांगा पर्वत है, जो कि समंदर से 8,126 किलोमीटर तक बुलंद है। इसके बाद इसी का दूसरा हिस्सा है द कराक्रम माउंटेन रेंज। कराक्रम का माउंटेन रेंज हमालिया के अंदरूनी पहाड़ी सिलसिला। ये पहाड़ों की बुलंदी हमालिया के पहाड़ों के बुलंदी के मुकाबले में कम है। इसमें शुमाल में कश्मीर, गिलगित के कुछ इलाके शामिल हैं और इनमें जो पहाड़ उनकी हाइट है वो 7,000 मीटर तक फैली हुई है। इसमें सियाचिन के ग्लेशियर्स भी शामिल हैं। ठीक है, प्लेटियोस यानी सतह मुर्तफा। द फ्लैट एरिया ऑफ लैंड हाई अबव द सी लेवल इज कॉल्ड प्लेट। द फॉलोइंग टू प्लेटियोज आर लोकेटेड इन पाकिस्तान। दो तरह के प्लेटियोज जो है सतह मुर्तफा पाकिस्तान में पाए जाते हैं। नंबर वन है द पोठवार प्लेटियोज, नंबर टू है बलूचिस्तान प्लेटियो। सबसे पहले हम पढ़ते हैं द पोठवार प्लेटियो। दिस प्लेटियो लाइज बिटवीन द रिवर इंडस एंड रिवर जेलम। ये सतह दरियाए सिंध और दरिया जेलम के दरमियान वाकिया है। इट स्टार्ट इन द साउथ ऑफ रिवर जेलम नियर तिला जोगिन एंड स्प्रीड टू डिस्ट्रिक्ट ऑफ जेहलम, मियांवाली, रावलपिंडी एंड सम पार्ट ऑफ इस्लामाबाद। इसकी इब्तदा दरिया जेहलम के जनूब में वाकिया तिला जोगिया के करीब से होती है और जेहलम, मियांवाली, रावलपिंडी के अजला और इस्लामाबाद के कुछ हिस्सों तक ये फैला हुआ है। द हाइट ऑफ दिस प्लेटियोज रेंज फ्राम 300 मीटर टू 600 मीटर। इस सतह मुर्तफा की बुलंदी 300 मीटर से लेकर 600 मीटर तक है। ऑयल एंड अदर मिनरल्स आर फाउंड एट वेरियस प्लेसेस ऑफ दिस एरिया। इस इलाके के बेशतर मकामात पर तेल और दीगर मादनियात पाई जाती हैं। मिनरल्स लाइक जिप्सम, मादनियात यानी कि जिप्सम, कोयला, सॉल्ट यानी नमक, ये सब इस रीजन में वाफर मकदार में मादनियात पाई जाती हैं। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है हमारा बलूचिस्तान प्लेटियोज। दिस प्लेटियो इज़ लोकेटेड इन द वेस्ट ऑफ खीरतर एंड सुलेमान माउंटेन। ये प्लेटियो कोहे सलेमान और खीरतर के मगरब में वाकिया है। इट्स हाइट इज बिटवीन 650 मीटर्स। इसकी बुलंदी 650 मीटर तक है। द पीक ऑफ जियारत एंड मुस्लिम बाग हाइस्ट पॉइंट। इन पहाड़ी सिलसिलों में जियारत और मुस्लिम बाग की चोटियाँ ज़्यादा बुलंद हैं। High mountains are situated in the northwest, which are covered with snow in winter. जो ऊंची पहाड़ियाँ नॉर्थ वेस्ट में मौजूद हैं उनमें सर्दी के मौसम में बर्फबारी होती है। Plains यानी मैदानी इलाके। The large flat area of land is called plain.
बड़ा इलाका मैदानी इलाका प्लेन्स कहलाते हैं। पार्ट्स ऑफ प्लेन से कौन कौन से हिस्से हैं, मैदानी इलाके कौन कौन से हैं। द वास्ट प्लेन एरियाज कैन बी डिवाइडेड इंटू थ्री, तीन हिस्सों तकसीम किया गया। नंबर वन द अपर इंडस प्लेन, नंबर टू द लोअर इंडस प्लेन, नंबर थ्री द इंडस डेल। द अपर इंडस प्लेन द वाटर ऑफ द स्ट्रीम ऑफ द इंडस नेमली झेलम चनाब एंड रिवर रावी फ्लो इंटू द इंडस नियर मिठन गोट। मिठन गोट के नीचे का इलाके में दरियाए सिंध की मशरकी माविन दरिया यानी कि दरिया जेहलम, दरिया चनाब, दरिया रावी का पानी मिठन गोट के मकाम पर दरियाए सिंध में शामिल होता है और ये इलाका दरियाए सिंध का मैदानी इलाका कहलाता है, बलाई अपर इंडस प्लेन कहलाता है। ठीक है, इट लाइज़ बिटवीन 200 मीटर टू 300 मीटर अबव द सी लेवल। ये सतह समंदर से 200 से 300 मीटर तक बुलंद है। द अपर इंडस प्लेन हैज़ बीन मेड बाय द फर्टाइल सॉइल बाउंड बाय द रिवर्स। दरियाए सिंध का बलाई मैदानी इलाका इन दरियाओं की लाई हुई जरखेज़ मट्टी से बना है। वन ऑफ द ग्रेटेस्ट कैनाल सिस्टम ऑफ द वर्ल्ड इज ऑपरेटिंग इन दिस प्लेन विच प्रोड्यूस वीट, राइस, शुगर कैन, कॉटन, कॉर्न, पल्सेस एक्सेट्रा इन लार्ज क्वान्टिटीज़। दुनिया का अजीम तरीन नहरी निज़ाम इसी मैदान में बिछाया गया है। ये मैदानी इलाका ज़रई ज़मीन पैदावार यानी गंदम, चावल, गन्ना, कपास, मकई और दालों वगैरह का मरकज़ है। ये बड़ी क्वांटिटी में वाफिर मकदार में ये चीज़ें पैदा होती हैं। द लोअर इंडस प्लेन यानी दरियाए सिंध का ज़ेरी मैदानी इलाका। द एरिया ऑफ मिठन गोट इज कॉल्ड लोअर इंडस प्लेन। मिठन गोट से नीचे का इलाका दरियाए सिंध का ज़ेरी इलाका कहलाता है। दिस इंक्लूड मोस्ट ऑफ द एरिया ऑफ सिंध प्रोविंस। इसमें ज़्यादातर सूबे सिंध का इलाका शामिल है। एज रेनफॉल इज लो इन दिस खत्ते में बारिश कम होती है। वाटर इज़ नीडेड फॉर एग्रीकल्चर, ज़रात के लिए पानी की ज़रूरत होती है। ड्यू टू कैनाल इरीगेशन डिफरेंट काइंड ऑफ क्रॉप्स आर ग्रोन इन दिस पार्ट ऑफ द इंडस प्लेन। अच्छे नहरी निज़ाम की बदौलत यहाँ मुख्तलिफ इकसाम की फसलें उगाई जाती हैं। द इंडस डेल्टा, द इंडस रिवर कंटिन्यू इट्स जर्निंग टूवर्ड्स द अरेबियन सी। इट बिकम वेरी स्लो एंड फॉर्म इट्स डेल्टा नियर थर्टा वेयर इट गेट डिवाइडेड इनटू मेनी डिफरेंट चैनल। दरियाए सिंध का सफ़र बहर अरब की तरफ जारी रहता है, उसकी रवानी बहुत आहिस्ता हो जाती है और थर्टा के नज़दीक ये डेल्टा बनता है। द सी टाइड्स चेंज द एरिया टू 40 किलोमीटर इन टू मर्शे लैंड। समुद्री लहरों ने तकरीबन 40 किलोमीटर तक साहली इलाके को दलदली ज़मीन में बदल दिया है। कोकोनट एंड मैंग्रूव्स आर फाउंड इन दिस एरिया। कोकोनट का यानी कि नारियल के दरख्त और मैंग्रूव के दरख्त जो है ये इस इलाके लगाए जाते हैं, उगे हुए हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा डेजर्ट यानी सहरा। The large land cover area with land where very little rain ever fall is called desert. Desert वो इलाका होता है, सहरा वो इलाका होता है जहाँ रेत बहुत ज़्यादा होती है, जहाँ बारिश बहुत कम होती है और जहाँ गर्मी बहुत ज़्यादा होती है, टेम्परेचर हॉट होता है। इम्पोर्टेंट डेजर्ट ऑफ पाकिस्तान। पाकिस्तान के अहम रेगिस्तानी इलाके कौन कौन से हैं, तो नंबर वन है थल डेजर्ट। थल डेजर्ट इज लोकेटेड इन द डिस्ट्रिक्ट ऑफ मियांवाली, मुजफ्फरगढ़ एंड डेरा गाजी खान। थल डेजर्ट जो है वो डिस्ट्रिक्ट मियांवाली, मुजफ्फरगढ़ और डेरा गाजी खान में वाक़िया है। थ्री फोर्थ ऑफ इट्स एरिया इज कम्पोज ऑफ ह्यूज सैंड ड्यून्स। तीन चौथाई हिस्सा इस डेजर्ट का रेत के टेलों पर मुश्तमिल है। मोस्ट ऑफ इट्स एरिया हैव बीन इरीगेटेड बाय इंडस कैनाल वाटर। इसका ज़्यादातर इलाकों को दरियाए सिंध के नहरी पानी से काश्त किया जाता है, काश्तकारी के तौर पर दरियाए सिंध का पानी इस्तेमाल होता है। नेक्स्ट डेजर्ट है चोलिस्तान डेजर्ट। अबाउट 60% ऑफ इट्स एरिया इज लोकेटेड इन भाबरपुर रीजन। भाबरपुर रीजन में इस डेजर्ट का तकरीबन 60% इलाका जो है वो भाबरपुर रीजन का डेजर्ट पर मुश्तमिल है। इट्स मेन पोर्शन इज़ लोकेटेड इन इंडिया। इसका ज़्यादातर हिस्सा जो है वो इंडिया में है। इट इज़ कवर्ड विद सैंड ड्यून्स। इसमें बुशेस एंड
अकाशिया। ये सहरा रेड के तेलों, कांटेदार झाड़ियों के जंगल और कीकर और बबूल की झाड़ियों से भरा हुआ है। थर एनारा डेजर्ट, इट इज लोकेटेड इन बॉर्डर एरिया ऑफ खैरपुर, सॉर्दर्न पार्ट ऑफ डिस्ट्रिक्ट थरपारकर, उमरकोट एंड सांगर इन सिंध। थर और नारा का सहराई इलाका सूबे सिंध के खैरपुर की सरहदी इलाकों, जिला थरपारकर और उमरकोट के जनूबी हिस्से में जिला सांगर तक फैला हुआ है। दिस एरिया इज एक्सटेंशन ऑफ राजस्थान डेजर्ट ऑफ इंडिया। ये भारत के सहराए राजस्थान के तसलसल और फैलाव में है। एग्रीकल्चरली इट इज पुअर एरिया, जरात के लिहाज से ये इलाका बंजर है। द नेचुरल वेजिटेशन ऑफ द एरिया इज टॉर्नी बुशेज, इसकी फितरती नबातात जो हैं, जो यहाँ उगते हैं, वो कांटेदार झाड़ियाँ हैं। नेक्स्ट है हमारा टॉपिक द चागी एंड हारान डेजर्ट। द नॉर्थ वेस्टर्न डिस्ट्रिक्ट ऑफ चागी एंड हारान इज इन बलूचिस्तान आर एक्सट्रीमली ड्राई। बलूचिस्तान की शुमाल मगरबी इजला चागी और खारान का इलाका खुश्क तरीन खत्ता है। द एवरेज रेन फॉल इज नॉट मोर देन 25 मिलीमीटर, यहाँ बारिश की औसत सिर्फ 25 मिलीमीटर के करीब है। दीज बैरन एरिया आर लेस्ट पॉपुलेटेड विद डेंसिटी ऑफ 4 people per kilometer, यहाँ आबादी की गुंजाइश सिर्फ 4 अफराद फी मुरबा किलोमीटर तक की है। नेक्स्ट टॉपिक इज कोस्टल एरिया। पाकिस्तान हैज अबाउट 700 square kilometer लॉन्ग कोस्टल एरिया। पाकिस्तान के साहली इलाके की लंबाई 700 square kilometer तक है। द कोस्ट बिटवीन द बॉर्डर ऑफ ईरान एंड हब रिवर इज कॉल्ड मकरान कोस्ट। पाकिस्तानी साहली इलाका जो है वो दो हिस्सों पर मुश्तमिल है। पहला हिस्सा ईरान की सरहद से लेके दरियाए हब के दरमियान वाकिया है, जो कि मकरान का साहिल कहलाता है। इट्स लेंथ इज 500 किलोमीटर, इसकी लंबाई 500 किलोमीटर है। द अदर पार्ट इज कॉल्ड सिंध कोस्ट, दूसरा हिस्सा सिंध का साहली इलाका कहलाता है। इट्स लेंथ इज 200 किलोमीटर, इसकी लंबाई 200 किलोमीटर है। इट्स लोकेटेड बिटवीन हब डेल्टा एंड ठट्ठा बदीन डिस्ट्रिक्ट इन सिंध। ये दरियाए हब के डेल्टा ठट्ठा बदीन डिस्ट्रिक्ट सिंध में वाकिया है। ठीक, नेक्स्ट टॉपिक है हमारा क्लाइमेट यानी आबो हवा। एन एवरेज और जनरल कंडीशन ऑफ टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, रेनफॉल ऑफ अ प्लेस इज कॉल्ड क्लाइमेट। आबोहवा यानी कि आबोहवा क्या होती है, किसी इलाके या मुल्क की तवील अरसे की मौसमी कैफियत का मुताला आबोहवा कहलाता है। मौसमी कैफियत से मुराद हवा का दबाव, दर्जा हरारत, नमी, बारिश की औसत से है। द क्लाइमेट्स ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान का क्लाइमेट, पाकिस्तान की आबोहवा कैसी है। द क्लाइमेट ऑफ पाकिस्तान ऑन द होल इज ड्राई एंड एक्सट्रीम। पाकिस्तान का जो आबोहवा है वो ड्राई है, खुश्क है। इट्स मीन दैट द समर आर एक्सट्रीमली हॉट, इसका मतलब यह है कि यहाँ गर्मियों में बहुत गर्मी होती है। एंड विंटर आर एक्सट्रीमली कोल्ड, और सर्दियों में यहाँ सर्दी होती है। There is a little rainfall during the year, और थोड़ी बहुत बारिश पूरे साल होती रहती है। Climatic region of Pakistan, in Pakistan climate varies from place to place, पाकिस्तान की आबो हवा जगह जगह के हिसाब से अलग है। पाकिस्तान में भी डिवाइडेड इनटू द फॉलोइंग 4 regions अकॉर्डिंग टू क्लाइमेट, आबो हवा के हिसाब से पाकिस्तान को इन 4 हिस्सों में तकसीम किया गया। द नॉर्थ एंड नॉर्थ वेस्टर्न माउंटेन एरिया, द अपर इंडस प्लेन, द कोस्टल एरिया एंड द इंडस वैली, नंबर 4 द प्लेटियोज ऑफ बलूचिस्तान एंड द थर्ड डेल्टा। इन्फ्लुएंस ऑफ क्लाइमेट ऑन आबोहवा, लोगों की जिंदगी पर असरात। ह्यूमन लाइफ इज ग्रेटली अफेक्टेड बाय द इन्फ्लुएंस ऑफ क्लाइमेट, इंसानी जिंदगी पर क्लाइमेट के, आबोहवा के तब्दीली के बहुत ज़्यादा असरात होते हैं। The climate and weather condition of a particular area influence the day, the way of living, dress, food, occupation, sports, customs and the economic setup of the people of that area. मौसम और आबो हवा की तब्दीली के असरात लोगों के रहने सहने के तरीके पर होते हैं, ड्रेस यानी के लिबास पर होते हैं, कैसा लिबास पहनना चाहिए, सर्दियों है तो सर्दियों के हिसाब से, गर्मी है तो गर्मी के हिसाब से, फूड यानी ग़िज़ा पर, ऑक्यूपेशन यानी मशगला काम की नौयत पर,
स्पोर्ट्स, खेल पर, कस्टम्स एंड द इकोनॉमिकल सेटअप ऑफ द पीपल, और जो लोग वहाँ रहते हैं उनके इकोनॉमिकल सेटअप के ऊपर भी असरअंदाज होते हैं. पीपल लिविंग इन कोल्ड एरिया वेयर वार्म वुलन क्लॉथ, जो लोग ठंडे इलाकों में रहते हैं तो वो गर्म कपड़े पहनते हैं. दे ईट फूड विद हाई प्रोटीन, वो ज़्यादा प्रोटीन वाले खाने खाते हैं. एंड फैट टू मेंटेन द टेम्परेचर, ताकि ज़्यादा फैट और प्रोटीन के खाने खाने से क्या होता है कि उनका टेम्परेचर ज़्यादा रहता है. दे यूज़ मीट, वो गोश्त खाते हैं. ईट व्हीट, गंदम खाते हैं. एंड कॉर्न ब्रेड, और ब्रेड कॉर्न खाते हैं. ठीक है. पीपल लिविंग इन हॉट एरिया दे वेयर लाइट एंड लूज ड्रेसेस, जो गर्म इलाकों में लोग रहते हैं वो हल्के और खुले कपड़े पहनते हैं. दे ईट लाइट फूड, वो हल्की फुल्की गज़ा खाते हैं, जैसे कि चावल, ब्रेड, जूसेस पीते हैं एंड कोल्ड ड्रिंक्स. देयर हाउसेज आर ओपन एंड एयरली, और उनके घर जो होते हैं वो खुले और हवादार होते हैं. पीपल आर इन्वॉल्व इन फार्मिंग एंड एग्रीकल्चर कल्टिवेशन थ्रू आउट द ईयर, लोग जो है वो पूरे साल काश्तकारी का काम करते रहते हैं. नेक्स्ट टॉपिक है हमारा एनवायरमेंटल पोल्यूशन. सच चेंजेस इन द एनवायरमेंट ऑफ लैंड, वाटर एंड एयर, वो तब्दीली जो कि हमारी ज़मीन पर पानी में और हवा में हो रही है. विच पुट इंजरीज इन्फ्लुएंस ऑन ह्यूमन लाइफ एंड अदर फॉर्म ऑफ लाइफ लाइक प्लांट्स एंड एनिमल इज कॉल्ड पोल्यूशन, और उनसे इंसानी जानों का नुकसान हो रहा है, इंजरीज फैल रही हैं. तो ये और सिर्फ इंसानों के लिए नहीं बल्कि पौधे और जानवरों के लिए भी, तो ये पोल्यूशन कहलाती है. मतलब आलूदगी के मायने ये हुए कि ज़मीन, पानी और फिज़ा में ऐसी तब्दीलियाँ पैदा हो जाएं जो इंसानी और हैवानी हयात पर मुज़र असर डालें, वो आलूदगी है. When different elements bring unhealthy change in our environment, it is called environmental pollution. जब बहुत सारे मुख्तलिफ एलिमेंट्स मिलकर हमारी ज़िंदगी पर मुज़र असरार डालते हैं तो ये एनवायरमेंटल पोल्यूशन है, यानी ये आलूदगी है. टाइप्स ऑफ एनवायरमेंटल पोल्यूशन, एनवायरमेंटल पोल्यूशन की इकसाम, तीन तरह की इकसाम है. एनवायरमेंटल पोल्यूशन इज ऑन थ्री टाइप्स. नंबर वन एयर पोल्यूशन, यानी हवा की आलूदगी. नंबर टू वाटर पोल्यूशन, पानी की आलूदगी. नंबर थ्री लैंड पोल्यूशन, यानी ज़मीन की आलूदगी. नंबर वन एयर पोल्यूशन, सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन देखते हैं. द स्मोक, poisonous moisture, atomic waste, etc. are damaging the atmosphere. This is called atmospheric pollution. धुआँ atomic waste है, जहरीली चीज़ें हैं जो कि हमारी हवा में जा रही हैं और हमारे एटमोसफियर को नुकसान पहुँचा रही हैं, तबाह कर रही हैं, तो इस pollution को हम कहते हैं atmospheric पोल्यूशन. एक्सप्लेनेशन में देखें इसकी. एयर इज़ बेसिकली कम्पोज ऑफ ऑक्सीजन, हवा जो है वो बुनियादी तौर पर किन चीज़ों से मिलकर बनी है. हवा में कौन कौन सी गैसें होती हैं, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड. द वाटर वेपर इन द एयर, उसके अलावा वाटर वेपर यानी आबी बुखारात भी हवा में होते हैं. एटमॉस्फेयर लाइक सूट, स्मोक, कार्बन डाइऑक्साइड एंड कार्बन मोनोऑक्साइड मेकिंग एनवायरमेंटल पोल्यूशन. मुजरे असरात गैसें हमारी फिजा में शामिल हो जाती हैं, जिसमें धुआं होता है, कार्बन डाइऑक्साइड होती है, कार्बन मोनोऑक्साइड होती है, और ये हमारे माहौल को आलूदा करती हैं. एयर पोल्यूशन, कॉजेज ऑफ एयर पोल्यूशन, क्या वजूहात हैं हवा को आलूदा होने की, किन चीज़ों से धुआं निकलता है, क्या चीज़ें हैं जो कि हमारी हवा को आलूदा कर रही हैं. द ऑयल, गैस एंड कॉयल आर यूज टू रन मोटर कॉल्स, एरोप्लेन्स एंड शिप्स. कोयला, गैस और तेल इस्तेमाल किया जाता है गाड़ियों में, जहाज़ों में, उनको चलाने के लिए. दे प्रोड्यूस डार्क स्मोक, इनसे धुआं निकलता है, काला धुआं होता है, जो कि इंसानी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है, जिससे जो कि आलूदगी का सबसे बड़ा बाइस बनता है. नेक्स्ट टॉपिक है वाटर पोल्यूशन, यानी पानी की आलूदगी. डेफिनेशन, व्हेन अनक्लीन बॉडीज आर मिक्स इन वाटर, इट बिकम्स डेंस एंड लॉस इट्स नेचुरल फॉर्म. दिस स्टेट ऑफ वाटर इज कॉल्ड वाटर पोल्यूशन. जब पानी में अनक्लीन यानी कि गंदी चीज़ें शामिल हो जाती हैं और ये पानी की को गदला कर देती हैं, गंदा कर देती हैं, तो ये कहलाती है वाटर पोल्यूशन. वाटर पोल्यूशन के कॉजेज, ओपन सीवरेज सिस्टम, पोल्यूटेड वाटर ऑफ लेक एंड रिवर. सीवरेज का पानी यानी कि घरों का इस्तेमाल हुआ हुआ पानी, केमिकल वाला फैक्ट्री का पानी, ये सब जो है ये झीलों और दरियाओं के पानी में शामिल होता है और उस पानी को आलूदा करता है.
oil pouring or dumping of waste of factories into water resources in import cause water pollution. Factories or industries से निकलने वाला oil वाला chemical वाला गंदा पानी साफ पानी में जब मिलता है तो उससे मुख्तलिफ गंदा पानी जब मिलता है तो इससे पानी को आलूदा कर देता है. Which affect aquatic life like excessive use of pesticides like polluted water. उसके अलावा pesticides को जरासीम कुछ अद्वियात को जो पानी में यही गंदा पानी समुंदर में आबी जानवरों के लिए भी नुकसानदेह है. आलूदा पानी से बहुत सारी खतरनाक बीमारियां होती हैं बल्कि ये मौत का बाइस भी हो सकता है. आलूदा पानी ना सिर्फ इंसानी सेहत के लिए मुजर है बल्कि ये मवेशियों ज़रात नबातात पौधों सबके लिए नुकसानदेह है. लैंड पोल्यूशन यानी ज़मीनी आलूदगी. The earth is polluted biologically, chemically and physiologically. ज़मीन भी कीमियाई हयातियाती और फजलियाती तौर पर आलूदा हो जाती है. When a number of harmful things are added to the earth, जब नुकसानदेह चीज़ें ज़मीन पर शामिल हो जाती हैं. Air and water polluted are also the source of land pollution. हवा और पानी की आलूदगी भी ज़मीन की आलूदगी फैलाने का एक अहम ज़रिया है. फ़िज़ाई और आबी आलूदगी भी ज़मीनी आलूदगी फैलाने का एक अहम ज़रिया है जब इसमें कई ज़रूररसा अशिया को दफन कर दिया जाता है. कॉजेज ऑफ एयर पोल्यूशन. एयर पोल्यूशन के क्या कॉजेज हैं, क्या वजूहात हैं. नंबर वन, प्लास्टिक बैग्स विच वाइडली यूज टू हेल्प व्हेन दे बर्न विद गार्बेज दे क्रिएट पोल्यूशन. प्लास्टिक के बैग्स जो हैं उनका इस्तेमाल किया जाता है और जब कचरे को जलाया जाता है तो वो प्लास्टिक के बैग भी जलाए जाते हैं. प्लास्टिक के शॉपर्स जो होते हैं शॉपिंग बैग वो भी जलाए जाते हैं जिससे कि धुआं हवा में शामिल होता है. नंबर टू, केमिकल प्रोडक्ट्स एंड वेस्ट कैन कॉज पॉइजनिंग विच आर हार्मफुल फॉर हेल्थ. केमिकल प्रोडक्ट्स मतलब जो केमिकल वाली चीज़ें होती हैं वो और उनका वेस्ट मटेरियल जो होता है वो उनसे जो धुआँ निकलता है वो भी इंसानी सेहत के लिए नुकसानदेह है. न्यूक्लियर टेस्ट एंड एक्सप्लोजन आर क्रिएट पोल्यूशन. उसके अलावा जो न्यूक्लियर टेस्ट किए जाते हैं केमिकल टेस्ट किए जाते हैं उनसे धुआं निकलता है वो भी हवा की आलूदगी का सबब बनता है. गाड़ियों से निकलने वाला धुआं भी आलूदगी का सबब बनता है. ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक है स्टेप टू कंट्रोल पोल्यूशन. हमें क्या करना चाहिए कि हम आलूदगी को रोक सकें. नंबर वन, सेपरेशन ऑफ केमिकल वेस्ट मतलब केमिकल का जो वेस्ट है उसको अलग किया जाए. दरियाओं में बहाए जाते हैं जो केमिकल उनको जमा करके उनको अलग से किया जाए. जहरीले कीमियाई मादों को अलहदा करके पानी से अलहदा किया जाए. प्रॉपर सीवरेज सिस्टम सीवरेज का निज़ाम बेहतर किया जाए. शहरों के गंदे पानी को दरियाओं में बहाने से कबल उनको बड़े तालाबों में जमा करके मशीनों के ज़रिए साफ किया जाए जैसा कि तरक्की याफ्ता ममालिक में किया जाता है. नंबर थ्री, प्रॉपर गार्बेज हैंडलिंग कूड़ा करकट को प्रॉपरली उठाया जाए. तमाम गार्बेज को मुनासिब तरीके से उठाया जाए और जलाया जाए. नंबर फोर, एनवायरमेंटल अवेयरनेस अवेयरनेस दी जाए, आगाही दी जाए, शऊर दिया जाए. इसके जरिए रेडियो और टेलीविज़न के प्रोग्राम में आवाम को फिजाई आलूदगी के नुकसानात के बारे में आगाही शऊर दिया जा सकता है. प्लांटेशन नए पौधे लगाए जाएं, दरख्त लगाए जाएं, मुख्तलिफ मकामात पर बाग़ों में पार्क में सड़कों पर सफाई का इंतज़ाम किया जाए और इसके अलावा नए पौधे दरख्त लगाए जाएं. नंबर सिक्स, स्टॉप यूजिंग ऑफ पॉलीथेन बैग. पॉलीथेन यानी प्लास्टिक की थैलियों का इस्तेमाल बंद कर देना चाहिए. अगर मुमकिन ना हो तो लोगों में यह आगाही और बेदारी पैदा करनी चाहिए कि इन थैलियों को खुली जगहों पर ना फेंक. अवेयरनेस प्रोग्राम यानी लोगों में शऊर और बेदारी पैदा करने के लिए आलूदगी को रोकने के लिए उन्हें बताना चाहिए कि यह आलूदगी हमारे लिए कितनी नुकसानदेह है. लोगों में शऊर पैदा करना चाहिए कि वो चीज़ों की हिफाजत करें और इन चीज़ों को जो आलूदगी का बाइस बनती है उनका इस्तेमाल कम से कम करें. इस तरह से हमारा चैप्टर पूरा हुआ. अब हम आते हैं अपने असाइनमेंट की तरफ. असाइनमेंट नंबर 12. सबसे पहला हमारा टास्क रीडिंग. टास्क नंबर वन, रीडिंग पेज नंबर 49 से 67 तक जो कि हम कर चुके. इसके बाद है टास्क नंबर टू. टास्क नंबर टू करने से पहले हमें कॉपी में अपना टाइटल पेज बनाना है, चैप्टर नेम लिखना है. चैप्टर नेम लिख के चैप्टर का नंबर लिख के उसके बाद आपने टाइटल पेज बनाना है. इस तरह से टास्क नंबर टू है हमारा वर्ड्स मीनिंग. वर्ड्स लिखने हैं
और उसके साथ उसके मीनिंग लिखने हैं. नंबर वन, लोकेशन डिटर्मिनेशन ऑफ द प्लेस वेयर समथिंग इज, मोइना मकाम. नंबर टू, कनेक्टेड अजॉइंट और लिंक टुगेदर, जुड़ा हुआ. सिग्निफिकेंट इम्पोर्टेंट इन इफेक्ट मायने खैस, कंसिडर लुक एट अटेंटिवली, गौर करना. इन्वेस्टमेंट एसेट्स सरमाया, सिविलाइजेशन द क्वालिटी ऑफ एक्सीलेंस, तहजीब टूरिस्ट, समवन हु ट्रैवल फॉर प्लेजर, सिया बैरन, इनकैपेबल ऑफ सस्टेनिंग लाइफ, बंजर, क्योर आर डिफिशियंट इन क्वांटिटी, थोड़ा, अप्रोक्सीमेटली ऑलमोस्ट तकरीबन. इस तरह से हमारे वर्ड्स मीनिंग कंप्लीट हुए. नाउ टास्क नंबर थ्री, फिल इन द ब्लैंक्स. नंबर वन, द लॉन्ग बॉर्डर बिटवीन पाकिस्तान एंड अफगानिस्तान इज कॉल्ड डैश. लंबा बॉर्डर पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान डैश कहलाता है, ड्यूरेंट लाइन. पाकिस्तान इज डिवाइडेड इनटू डैश क्लाइमेट रीजन. पाकिस्तान को कितने क्लाइमेट रीजन में तकसीम किया गया है? फोर में. द कोस्टल एरिया ऑफ पाकिस्तान आर डैश एंड डैश. कोस्टल एरिया साहिली इलाके पाकिस्तान के कौन कौन से हैं? मकरान और सिंध. द क्लाइमेट ऑफ द अपर इंडस प्लेन ऑफ पाकिस्तान इज डैश. क्लाइमेट जो है पाकिस्तान के अपर इंडस प्लेन का वो कैसा होता है? हॉट है और ड्राई है. द वाटर एवेपोरेशन इज अबाउट डैश परसेंट इन द एटमोसफियर. पानी एवेपोरेट होता है कितने परसेंट? 4%. वाटर मेंटेन्स डैश परसेंट ऑफ द टोटल वेट ऑफ ह्यूमन बॉडी. इंसानी जिस्म का कितने परसेंट हिस्सा जो है उसमें पानी होता है? 70%. पीपल ऑफ नॉर्दर्न रीजन इन पाकिस्तान परफॉर्म डैश एक्टिविटीज ड्यूरिंग विंटर. नॉर्दर्न रीजन के लोग जो हैं पाकिस्तान के, वो सर्दियों में कौन सी एक्टिविटी करते हैं? तो वो हाउस होल्ड एक्टिविटी करते हैं, क्योंकि सर्दी बहुत ज़्यादा होती है तो घर से बाहर निकलते नहीं हैं बल्कि घरों में रह के ही काम करते हैं. इन द साउथ वेस्ट ऑफ पाकिस्तान डैश इज आवर नेबरिंग कंट्री. साउथ वेस्ट में हमारा कौन सा पड़ोसी मुल्क है? तो वो है ईरान. बलूचिस्तान हैज़ एन एरिया ऑफ डैश स्क्वायर किलोमीटर. बलूचिस्तान का एरिया कितना स्क्वायर किलोमीटर है? 3,47,190 स्क्वायर किलोमीटर. नंबर 10, फिल इन द ब्लैंक्स. द वर्ड फाटा मीन्स, फाटा की मतलब क्या है? फेडरली एडमिनिस्टर्ड ट्राइबल एरिया. हब एंड लियारी रिवर्स फ्लो इन द डैश रेंज ऑफ माउंटेन. हब और लियारी जो है वो कौन से माउंटेन रेंज में बहते हैं? द खीरतर माउंटेन रेंज. द बिगेस्ट साल्ट माइन इन द वर्ल्ड इन पाकिस्तान डैश प्रोविंस. सबसे बड़ी नमक की पहाड़ कहाँ पर है पाकिस्तान में, कौन से सूबे में है? तो वो है पंजाब में, खेड़ा का पहाड़. इस तरह से हमारी ब्लैंक्स पूरी हुई. नेक्स्ट टास्क है हमारा टास्क नंबर फोर, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन. नंबर वन, सिंध कोस्ट इस डैश किलोमीटर. सिंध का सारे इलाका कितने किलोमीटर लंबा है? 200, 500 या 100? राइट आंसर इज 200. डैश इज इन द ईस्ट ऑफ पाकिस्तान. पाकिस्तान के ईस्ट में क्या है? इंडिया है, तुर्की है या चाइना? तो राइट वन इज इंडिया. द लार्जेस्ट साल्ट माइन ऑफ द वर्ल्ड इज इन डैश. सबसे बड़ा नमक का पहाड़ कहाँ है? बलूचिस्तान में, पंजाब में या सिंध में? राइट आंसर इज पंजाब. ECO stand for, ECO किसके स्टैंड है? इकोनॉमिकल कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन. बलूचिस्तान प्रोविंस हैज़ द लार्जेस्ट एरिया. सबसे बड़ा आबादी के लिहाज से, रकबे के लिहाज से सबसे बड़ा सूबा जो है वो बलूचिस्तान है, जबकि आबादी के हिसाब से पंजाब बड़ा है. K2 हैज़ डैश मीटर अबव सी लेवल. K2 सी लेवल से कितना बड़ा है, कितने लेवल की बुलंदी पर है? 8,611. द पीक ऑफ कोहे सफ़ेद आर कवर्ड विद डैश ऑल द ईयर्स. कोहे सफ़ेद के पहाड़ों पर पूरे साल क्या रहती है? पानी रहता है, हवा रहती है या बर्फ रहती है? तो राइट आंसर इज स्नो. नंबर 8, पाकिस्तान डैश एरिया कॉन्सिस्ट ऑफ माउंटेन एंड प्लेटियोज. पाकिस्तान के कितने परसेंट इलाका जो है वो पहाड़ों पर और प्लेटियोज पर मुश्तमिल है? 59, 58 या 56? राइट आंसर इज 58. पाकिस्तान डैश परसेंट एरिया कॉन्सिस्ट ऑफ प्लेन्स एंड डेजर्ट. पाकिस्तान के कितने परसेंट इलाका जो है वो मैदानी इलाका है और रेगिस्तानी इलाका है? तो 59, 62, 42 या 72? राइट आंसर इज 42. पाकिस्तान हैज़ डैश किलोमीटर लॉन्ग कॉमन बॉर्डर विद इंडिया. पाकिस्तान का इंडिया के साथ कितना लंबा बॉर्डर है? राइट आंसर इज 1,610. मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी कम्प्लीट हुए. अब हमारा नेक्स्ट टास्क है टास्क नंबर 5, शॉर्ट क्वेश्चन आंसर. क्वेश्चन नंबर 1, व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय क्लाइमेट. आबोहवा से आप क्या समझते हैं? एन एवरेज और जनरल कंडीशन ऑफ टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, एटमोसफियर प्रेशर, रेनफॉल ऑफ अ प्लेस इज कॉल्ड क्लाइमेट. किसी एक खास इलाके की
टेम्परेचर, नमी का तनासुब आबो हवा कहलाती है उस इलाके की। व्हाट आर डिफरेंट क्लाइमेटिकल रीजन ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तानी क्लाइमेटिकल रीजन कौन कौन से हैं। पाकिस्तान डिवाइडेड इनटू द फॉलोइंग फोर रीजन अकॉर्डिंग टू क्लाइमेट, आबो हवा के हिसाब से पाकिस्तान को चार क्लाइमेटिकल रीजन में तकसीम किया गया है। कौन कौन से हैं? नंबर वन द नॉर्थ एंड नॉर्थ वेस्टर्न माउंटेन एरिया, द नॉर्थ एंड नॉर्थ वेस्टर्न माउंटेनस एरिया। नंबर टू द अपर इंडस प्लेन। नंबर थ्री द कोस्टल एरिया एंड द लोअर इंडस वैली। नंबर फोर द प्लेटियोज ऑफ बलोचिस्तान एंड द थर्ड डेजर्ट। क्वेश्चन नंबर थ्री, हाउ डज क्लाइमेट अफेक्ट ह्यूमन लाइफ, क्लाइमेट ह्यूमन लाइफ के ऊपर कैसे अफेक्ट करते हैं, कैसे असरअंदाज होते हैं इन्फ्लुएंस ऑफ क्लाइमेट ऑन ह्यूमन लाइफ। नंबर वन पॉइंट, ह्यूमन लाइफ ग्रीटली अफेक्टेड बाय द इन्फ्लुएंस ऑफ क्लाइमेट, द क्लाइमेट इन्फ्लुएंस द वे ऑफ लिविंग, ड्रेस, फूड, ऑक्यूपेशन, स्पोर्ट्स, कस्टम्स एंड इकोनॉमिक सेटअप ऑफ द पीपल ऑफ दैट एरिया। इंसानी ज़िंदगी पर आबो हवा के असरात होते हैं, उनके लिबास पर, उनके गजा पर, उनके काम पर, उनके स्पोर्ट्स पर और इकोनॉमिक सेटअप पर। ठीक है, राइट द इम्पोर्टेंस ऑफ जियोग्राफिकल लोकेशन ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान की जियोग्राफिकल लोकेशन महले वकूक का महले वकूक की अहमियत बताइए। पाकिस्तान इज लोकेटेड इन द रीजन हैविंग अ ग्रेट पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिकल इम्पोर्टेंस। पाकिस्तान जिस खत्ते में वाकिया है उसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है इकोनॉमिकली और पॉलिटिकली दोनों तरह से। नंबर वन पॉइंट, पाकिस्तान प्रोवाइड ट्रांजिट रूट टू अफगानिस्तान फॉर द ट्रेड थ्रो लैंड एंड सीज। पाकिस्तान अफगानिस्तान को तजारती रास्ता फ्राहम करता है तजारत के लिए ज़मीनी और समंदर के जरिए दोनों तरह से। नंबर टू पॉइंट, पाकिस्तान इज कनेक्टेड विद चाइना इन द नॉर्थ बाय कराक्रम हाईवे, दिस हाईवे इज एन इम्पोर्टेंट ट्रेड रूट बिटवीन पाकिस्तान एंड चाइना। पाकिस्तान और चाइना दोनों कराक्रम हाईवे के जरिए मिलते हैं और ये हाईवे एक तजारती रास्ता है पाकिस्तान और चीन का, जिसके जरिए से पाकिस्तान से तजारत चीन होती है और चीन से चीज़ें पाकिस्तान मंगवाई जाती हैं। पाकिस्तान इज सिचुएटेड नियर द ऑयल प्रोड्यूसिंग गल्फ कंट्रीज एंड मिडल ऑफ द मुस्लिम वर्ल्ड। पाकिस्तान जो है वो ऑयल पैदा करने वाले ममालिक के दरमियान के करीब वाकिया है और मुसलमान ममालिक के दरमियान में वाकिया है। ईरान इज ऑन द साउथ वेस्ट बॉर्डर ऑफ पाकिस्तान, ईरान एंड तुर्की अलोंग विद पाकिस्तान आर द मेंबर ऑफ ECO। ईरान पाकिस्तान के साउथ वेस्ट में वाकिया है, ईरान और तुर्की के साथ मिलकर पाकिस्तान ECO का मेंबर है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, राइट नेम ऑफ नेबरिंग कंट्रीज ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान के नेबरिंग कंट्री पड़ोसी ममालिक के नाम बताइए। नंबर वन चाइना, ईरान, इंडिया, अफगानिस्तान एंड ताजिकिस्तान। मेंशन द बेनिफिट्स ऑफ द नॉर्दर्न ईस्टर्न माउंटेन रीजन, फायदे बताने हैं नॉर्दर्न और ईस्टर्न माउंटेन रीजन के। नंबर वन पॉइंट, दीज माउंटेन्स आर वेरी बेनिफिशियल फॉर पाकिस्तान, ये पहाड़ पाकिस्तान के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद हैं। दे प्रोवाइड नेचुरल डिफेंस टू पाकिस्तान फ्रॉम द नॉर्थ ड्यू टू देयर हाइट एंड अनइवन सरफेस। पहाड़ पाकिस्तान के डिफेंस के तौर पर, दिफा के तौर पर इस्तेमाल होते हैं, काम आते हैं अपनी हाइट की वजह से और अपनी सतह की वजह से। दे प्रोटेक्ट पाकिस्तान फ्रॉम द कोल्ड फ्रीजिंग विंड्स ब्लोइंग फ्रॉम द नॉर्थ पोल। नॉर्थ पोल की तरफ से जब ठंडी यकबस्ता हवाएं साइबेरिया की तरफ से आती हैं तो इन पहाड़ों से ये पहाड़ उन ठंडी हवाओं से पाकिस्तान को महफूज रखते हैं, बचाते हैं। ड्यूरिंग विंटर दीज माउंटेन आर कवर्ड विद स्नो विच मेल्ट ड्यूरिंग द समर सीजन एंड राइजेज द अंडरग्राउंड वाटर टेबल। सर्दियों में इन पहाड़ों पर बहुत ज़्यादा बर्फबारी होती है और गर्मियों में जब ये बर्फ़ पिघलती है तो इनसे पानी दरिया की सूरत में बहता है, जिसे जो कि बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है गर्मियों में पानी, और ये वाटर टेबल को वाटर लेवल का बुलंद करता है। द वाटर कैन बी यूज फॉर इरीगेशन, और ये पानी जो है ये काश्तकारी के लिए इस्तेमाल होता है। क्वेश्चन नंबर सेवन, राइट द नेम ऑफ डेजर्ट ऑफ पाकिस्तान, डेजर्ट के सहराओं के नाम लिखने हैं। नंबर वन थर्ड डेजर्ट। नंबर थ्री द चागी एंड खारान डेजर्ट। नंबर फोर चौलिस्तान डेजर्ट। राइट द टाइप्स ऑफ एनवायरमेंटल पोल्यूशन, एनवायरमेंटल पोल्यूशन के टाइप्स बतानी है। एनवायरमेंटल पोल्यूशन इज ऑफ थ्री टाइप्स, तीन इकसाम होती हैं, एयर पोल्यूशन, वाटर पोल्यूशन एंड लैंड पोल्यूशन। नंबर नाइन, व्हाट स्टेप शुड टेकन टू कंट्रोल पोल्यूशन, क्या इकदाम करने चाहिए कि पोल्यूशन को रोका जा सके, कम करने के लिए या रोकने के लिए। हेडिंग लगाएंगे स्टेप टू कंट्रोल पोल्यूशन। नंबर वन, द पॉइजनस केमिकल मटेरियल शुड बी सेपरेटेड एंड क्लीन बिफोर इट ड्रेन इनटू द रिवर। जहरीले केमिकल मादों को
अलग करना चाहिए, पानी में फेंकना नहीं चाहिए, दरियाओं में फेंकने से पहले उनको अलग कर लेना चाहिए। अरेंजमेंट फॉर मोर प्लांटेशन शुड बी मेड, ज़्यादा पौधे लगाने का शजरकारी की मुहिम करनी चाहिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त और पौधे लगाए जा सकें। नंबर 3, द यूज़ ऑफ पॉलीथीन बैग शुड बी स्टॉप, प्लास्टिक की थैलियों का इस्तेमाल रोक देना चाहिए। व्हीकल विच एमिट फ्रीक्वेंट स्मोक शुड बी बैंड, ऐसी गाड़ियाँ जिनसे जहरीला धुआं निकलता है उन गाड़ियों को चलाने पर पाबंदी लगा देनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर 10, डिफाइन द फॉलोइंग, डिफाइन करना है एनवायरमेंटल पोल्यूशन को, लैंड पोल्यूशन को, प्लेन को और प्लेटियोस को। नंबर 1, एनवायरमेंटल पोल्यूशन, व्हेन डिफरेंट एलिमेंट ब्रिंग अनहेल्दी चेंज इन अवर एनवायरमेंट इट इज कॉल्ड एनवायरमेंटल पोल्यूशन। नंबर 2, लैंड पोल्यूशन, द अर्थ इज पोल्यूटेड बायोलॉजिकली, केमिकली एंड फिजियोलॉजिकली व्हेन अ नंबर ऑफ हार्मफुल थिंग्स आर एडेड टू द अर्थ। Air and water pollution are also source of land pollution. Number 3, plains, the large flat area of land is called plain. Number 4, plateaus, the flat area of land high above the sea level is called plateaus. Question number 11, name the physical features of Pakistan. Physical features ke naam likhte hain. The land surface of Pakistan can be divided into the following physical feature. Pakistan ki sitah ko, Pakistan ki zameen ko char physical features mein taqseem kiya gaya hai. Number 1, mountain, plateau, plains, desert including coastal areas. Is tarah sabke short question answer complete hue. Ab hamara agla task hai, task number 6, activity. एक्टिविटी में आपने क्या करना है, पेस्ट द पिक्चर ऑफ फिजिकल फीचर्स ऑफ पाकिस्तान। फिजिकल फीचर्स की पिक्चर आपने पेस्ट करनी है जिसमें माउंटेन आ जाएंगे, प्लेन आ जाएंगे, प्लेटियोज आ जाएंगे और फिजिकल फीचर्स में आ जाएंगे डेजर्ट और कोस्टल एरियाज। ठीक है, सबसे लास्ट में हम अपना इंडेक्स बनाएंगे, चैप्टर नंबर 4 लिखेंगे, लैंड एंड क्लाइमेट ऑफ पाकिस्तान। फिर हमने सबसे पहले किए थे वर्ड स्पेलिंग, वो लिखेंगे, शॉर्ट क्वेश्चन आंसर किए वो लिखेंगे, ऑब्जेक्टिव में हमने किया फिल इन द ब्लैंक्स और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन और लास्ट में एक्टिविटी। इस तरह से आपका असाइनमेंट नंबर 12 कंप्लीट हुआ। उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। अब आपने इसी तरह से साफ सुथरा काम अपनी कॉपी में करना है। अपना ख्याल रखिएगा और दुआ में याद रखिएगा। फी अमान अल्लाह।